गिटार की तारों से खेलने वाला फनकार पिस्तौल की गोलियों से खून की होली क्यों खेलेगा? योर ऑनर, समुद्र से मोती निकालने के लिए इंसान उसकी मौजों में छुपी मौत से खेल जाता है, और दौलत की लालच में अपनों के खून से भी। तो फिर ये गिटार की तारों से खेलने वाला क्या पिस्तौल की गोलियों से नहीं खेल सकता? क्यों नहीं खेल सकता है। दोनों खेल ही तो हैं मेरे फाजिल दोस्त। ऐसे खेलकूद के सवाल तो बच्चों के स्कूल में किए जाते हैं, अदालत में नहीं। कोई ठोस बात कीजिए। ठोस बात यह है योर ऑनर कि मेरा मुवक्किल अर्जुन श्रीवास्तव कोई पेशावर मुजरिम नहीं है। जी हाँ, उसने सिर्फ एक कांस्टेबल और एक इंस्पेक्टर का खून किया है, और मेरे मुवक्किल नंबरी दास पर हमला भी। ये सरासर झूठ है योर ऑनर। मैंने किसी का खून नहीं किया है। मैंने किसी का खून नहीं किया।